और अल्लाह ताला जब किसी पर यानी अपने दरवाज़े खोलता है तो वो थोड़े माल में भी उसे गनी कर देता है उसकी परेशानियों को दूर कर देता है उसको एक सुकून देता है और ये तो हमारा रोज़मर्रा का मुशाह है मेरे ख़्याल से हम हम अल्लाह के डिवाइन जो प्लान है ना हम उसके ख़िलाफ़ चलने की कोशिश करते हैं बजाय इसके कि हम ये कहें कि हम अल्लाह के डिवाइन प्लान के मुताबिक चलेंगे अच्छा डिवाइन प्लान का एक बड़ा हिस्सा ये है कि आपके लिए अल्लाह जो चीज़ आपके सामने ले आए आप अपनी पूरी कोशिश करें लेकिन जो चीज़ आपके सामने अल्लाह ले आए आप उसे आमन्ना सद्दकना खुश दिली के साथ कबूल कर लें और फिर आप दाएँ बाएँ नहीं देखें अच्छा इसमें एक और चीज़ माल ही के उसके अंदर आती है वो ये है कि अल्लाह सुबहाना ताल का एक असूल ये है कि माल उसके पास आता है जो माल खर्च करता है हमारा तस्वुर जो है ना माल का वो है जमा करने का रोकने का डिवाइन रूल ये है कि तुम खाली करोगे तो अल्लाह उसे रिफिल करेगा वो किसी ने कहा ना अल्लाह प्रोवाइड्स यू ट्रेजर्स सो तो यू कैन बिकम ट्रेजर फॉर अदर्स अल्लाह फ्लोज हिज मर्सी टूवर्ड्स यू सो तो यू कैन फ्लो दिस मर्सी टूवर्ड्स अदर मखलूक फल सुफहान ताल में वो मैं एक जुमला कहूँ आपसे उस पर गौर कीजिएगा कभी अल्लाह की जो प्रोपोजिशन होती हैं ना वो आदमी को बड़ी रिस्की लगती हैं बड़ी रिस्की लगती हैं। ये मेरा जुमला कहीं लिख लीजिएगा इसको अल्लाह की जो प्रोपोजिशंस होती हैं ना आदमी का उस पर काम करने का दिल इसलिए नहीं मानता कि आदमी को बड़ी रिस्की लगती हैं कि यार ये जो बात कह रहे हैं ना चौधरी साहब कि अल्लाह पर भरोसा करो लेकिन हमारी ये नेचर है कि वी वॉन्ट टू तो क्लिंग ऑन समथिंग हम किसी चीज़ को मतलब टेंजिबल चीज़ को पकड़ना चाहते हैं ये एक इंसान की कमज़ोरी है ये इंसान की एक फ़ितरत है ये इंसान की नेचर में है कि वो किसी टेंजिबल चीज़ का सहारा तलाश करता है तो वो चीज़ जो उसके लिए टेंजिबल नहीं होती एक वैक्यूम में होती है और सिर्फ वर्ड्स होते हैं उस पर आदमी को ज़रा लगता है ये बड़ा रिस्की मामला है अगर मैंने ये रास्ता अख्तियार किया तो ऐसा ना हो कि मैं सड़क पर आ जाऊं लेकिन यह बात जहन में रहनी चाहिए अगर आपके इल्म में कोई एक बंदा है तो मुझे बताइएगा कि जो अल्लाह पर भरोसा करता है अपने रिस्क के मामले में उसे कभी आपने नाखुश देखा हो परेशान देखा हो शिकवा शिकायत करते हुए देखा हो दूसरी बात मैं आपको चैलेंज करके कहता हूं आप दुनिया भर में मैं कहता हूं चाहे वो क्रिश्चियन हो चाहे वो ज्यू हो चाहे वो एथियस्ट हो लेकिन जो आदमी पैसा खर्च करता है अल्लाह की मखलूक के ऊपर आप ज़िंदगी में कभी नहीं देखेंगे कि वो आदमी दूसरों के सामने हाथ फैला रहा है कभी नहीं होगा ये अल्लाह के डिवाइन स्कीम का एक बहुत बड़ा हिस्सा है इसलिए कि अल्लाह सुबहाना तैाली के बारे में एक बात जहन में रखें कि अल्लाह के लिए यानी ये जो दुनिया के कवानीन है ना ये मेरे और आपके लिए हैं जो मेटाफिज़िकल जिसे ये कहते हैं ना फोर्थ डायमेंशन फोर्थ डायमेंशन जो ज़िंदगी की है, वहाँ ये हमारी डायमेंशन जो ज़िंदगी की है इसके रूल नहीं चलते हम असल में अल्लाह की ताकत को भी अपने दुनिया के जो हमारे रूल्स हैं उसके हिसाब से समझने की कोशिश कर रहे होते हैं और कभी फोर्थ डायमेंशन की अगर कोई मेरा कल आपको बताए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वा खंदक के मौके पर साहबा को हज़रत जाबिर रजी अल्लाह ने कहा उनकी बेगम ने कि डेढ़ किलो जो है और एक छोटा सा जानवर है पंद्रह आदमी खाना खा सकते हैं नबी पाक वसल्लम ने इतने दिन से खाना नहीं खाया तुम अल्लाह के रसूल को खामोशी से दावत देना और ले आना घर पर हमने सबने वो वाक़ सुनाया डेढ़ किलो जो है छोटा सा जानवर है पंद्रह आदमी खाना खा सकते हैं नबी करीम को हज़रत जाबिर ने बताया तआला ने आपने ऐलान किया पंद्रह सौ के लिए 1500 सहाबा जब उनके घर की तरफ आए हैं और हजरत जाबिर तेज़ी के साथ घर जा गए उन्होंने कहा कि आज तो अल्लाह के रसूल को मैंने कहा और उन्होंने तो सबको कह दिया पंद्रह सौ को नबी करीम साहब ने क्या कहा कहाजरत जाबिर की बीवी को ये जो चूल्हे पे तुम्हारा चढ़ा हुआ है ना सालन इसको चूल्हे पर चढ़ा रहने देना इसको चूल्हे से ना उतारना देखिए अल्लाह के डिवाइन गाइड डिवाइन रूल में एक चीज़ ये भी है जो चीज़ अल्लाह गैब में रखना चाहता है ना अगर आप इस खोज में पड़ जाएंगे कि ज़रा उसके नीचे देखूं कि इस इस बर्तन के नीचे ये हो क्या रहा है वहाँ वो कट ऑफ हो जाती है वो मशहूर वाक़ किसी के यहाँ किसी की चक्की चलना शुरू हुई लेकिन जब उसने देखने की कोशिश की कि ये चक्की चल कैसे रही है वहाँ चक्की बंद हो गई पंद्रह सौ लोगों ने सैर हो के खाना खाया नबी पाकलम के पास एक सहाबी आते हैं और कहते हैं कि मैं इतना मकरूज हो गया हूँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अब लोग मुझे घर में रहने नहीं देते आप सल्लम कहते हैं कि तुम जाओ घर मैं आ रहा हूँ और तुम्हारे जो दरख्त हैं ना खजूर के उस दरख्त के नीचे अपनी चारपाई लगा लेना आप पहुँचते हैं और आप अल्लाह से दुआ करते हैं और उस दुआ के नतीजे में इतनी खजूरें गिरना शुरू होती हैं कि वो सहाबी सारे कर्जदारों का कर्ज़ अदा कर देते हैं और वो कहते हैं कि जब अल्लाह के रसूल गए तो मैंने ये देखा कि मेरे खजूर के ढेर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था अल्लाह का जो मामला होगा ना वो मेटाफिज़िकल डायमेंशन है फोर्थ डायमेंशन जिसे कहते हैं उसमें अल्लाह के लिए कोई चीज़ की लिमिट नहीं है वो जिसको जितना जहाँ से आउट ऑफ द वे यू नॉट इवन थिंक यू नॉट इवन इमेजिन वो चीज़ों को प्रोवाइड कर देता है शर्त सिर्फ एक है शर्त ये है कि इंसान का अल्लाह पर भरोसा और यकीन और एतमाद होना चाहिए